आपके बारे में कुछ अफवाहें हैं कि आपके बेडरूम में सिंगल बेड लगा हुआ है, तो शादी नहीं हुई इसलिए सिंगल बेड है कि सिंगल बेड है इसलिए शादी नहीं हो रही? नहीं नहीं, सिंगल बेड तो नहीं है, डबल बेड है। अच्छा, इनकी शादी कौन से साल में होगी? इस सवाल का जवाब सिर्फ दो लोग के पास। अच्छा जी। एक भगवान, दूसरा सलमान। नहीं नहीं, सिंगल